सर्दी अपनी चादर समेट रही है, बड़ी ही अलबेली शाम आई है। फाल्गुन आकर मुस्कुराता है आंगन में, मिजाज में गर्मी की नरमी छाई है। आम की बौर, टेशू के फूल, मधु की गूंजन, कहीं कोयल की कूक, चिड़िया की चहचाहट, घोंसले से चींची की आवाजें और गीतों का आंगन, ये सभी प्रतीक हैं प्रकृति के कि आत्मीयता समेटे होली आई है। हवाओं ने धूल को अपनी आगोश में लिया है, खेतों में खड़ी फसलों ने उनको न्योता दिया है। समय है फसलों के पक जाने का, अन्नदाता के खलियान का कर्ज चुकाने का। होली का रंग भूपुत्रों की आंखों में भी दिखता है, जब मिट्टी को दिया एक दाना फसल बनकर उगता है। होली मात्र एक त्योहार नहीं, एक दृढ़ विश्वास है, जीवन में ऐसे ही रंग सुगंध व आनंद बरसते रहे, ईश्वर से यही एक आस है। प्रकृति भी रंगों से रंगी भरी है, सूर्योदय सूर्यास्त के सरिया, नीला अंबर सफेद बादल, पलाश हुई अग्नि जैसा, धरती पीले व हरे रंगों से भरी है। होली का रंग अनजान होता है, घृणा द्वेष व नफरत के भाव से, ये बांधे रखता है बंधन में उन रिश्तों को भी जो बिखरे हों किसी अभाव से। इस होली में कोई रूठा न रहे, सब वादे हो पूरे कोई छूटा न रहे, हर संबंध हो आत्मीय, हर रिश्ते में प्राण हो, सफलता मिलती रहे निरंतर न कोई विराम हो। इस होली पर हम अबीर गुलाल खूब उड़ाएंगे, पर दिलों पर लगी है जो कालिक पहले उसको मिटाएंगे।